देखिए जो दोस्तों जेसीबी को नाली से निकाल रहे हैं और उस पार जा रहे हैं। इमरजेंसी जेसीबी वाले ड्राइवर भैया उस पर ले जा रहे हैं जेसीबी को। और वीडियो को देखने के लिए चैनल को लाइक सब्सक्राइब करें। ये देखिए लोडर को उठा लिया है और जेसीबी खेत के उस पर जाने वाला है। देखिए दोस्तों बड़ी मज़ेदार वीडियो है। एला उठाबे एला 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 उठाना बे ए गड़े एला उठाना। कार्टून गाड़ी जेसीबी का वीडियो देखिए। देखो उस तरफ जा रहे हैं दोस्तों। और हम लोग भी इसके साथ जा रहे हैं जेसीबी के साथ। ये देखिए दोस्तों नितिन हर दे ऑटो रे सामने पे ऑटो ने पेल के रखो। ऑटो रे सामने पे ऑटो ने पेल के रखो। देखिए दोस्तों पेड़ को कैसे तोड़ रहे हैं जेसीबी पर। इमरजेंसी में आपको कहीं देखने को नहीं मिलेगा। जी हाँ दोस्तों और हमारे भाई लोग भी यहाँ पर है। देखो दोस्तों ये देखो हमारे साथ में हमारे भाई लोग भी हैं। देखिए दोस्तों ये देखो पेड़ को कैसे तोड़ रहे हैं ड्राइवर भाई।
हर दिन ही साइड आज मार स्टैंड हो जाए। सही बात है। क्या पता, देखो कहाँ ले जाते। और क्या। हाँ काटी थी। हाँ हो